तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। आज हमारे पास है जी लैंड क्रूज़र 2008 मॉडल। कस्टमर की कंप्लेन है जी गाड़ी मिसफायर कर रही है। तो हमने अभी इसका कंप्यूटर लगाया, लेकिन कंप्यूटर में कोड कुछ नहीं आया। लैबोरेटरी में हम चेक किया तो इसको मिसफायर दिखा रहा था 4 नंबर, 8 नंबर और 2 नंबर। तो अभी हमने इग्निशन कॉइल ओपन किया। ये देख सकते हैं जी इग्निशन कॉइल की क्या हालत हुई है, यानी कि जल गई है। ये देखें और ये देखें ये दूसरी वाली है। इंशाल्लाह अभी हम इसके 8 प्लग और 8 कॉइल चेंज कर दें, इंशाल्लाह गाड़ी रेडी हो जाएगी।